आज हम बना रहे हैं चने की दाल का हलवा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं किचन कैमरा और किचन कैमरा में मैं हूं सना ख़ान। आज मैं आपको बता रही हूं चने की दाल का हलवा बनाने का तरीका। चने की दाल का हलवा बनाने के लिए हमने 1 पाव चने की दाल ली है। इसको हमने 3 से 4 घंटे के लिए भिगो के रखा था और 3 से 4 घंटे के बाद हमने इसमें से पानी निकाल लिया है। और इसके अलावा हमने दूध लिया है। दूध का हमने 1 गिलास लिया है। और इसके अलावा हम ले रहे हैं शुगर हमने ली है 1 बड़ा कप हमने ली है शुगर। और हमने घी लिया है, देसी घी लिया है हमने। देसी घी का भी हमने 1 कप लिया है। और अब हम इसका हलवा तैयार कर लेते हैं। हलवा तैयार करने के लिए हमने कढ़ाई ली है और चूल्हा हम ऑन कर लेंगे अपना। और चूल्हा ऑन करने के बाद अब सबसे पहले हम इसमें दूध ऐड करेंगे। दूध का हमने बड़ा गिलास लिया है तो हम दूध ऐड करेंगे और 1 कप दूध हम इसमें गिलास में बचा लेंगे। उसको हम फिर बाद में यूज़ करेंगे। और दूध ऐड करने के बाद हम इसमें दाल ऐड कर देंगे। चने की दाल हम इसमें ऐड कर देंगे। एक नॉर्मल साइज़ का चाय का जो कप होता है दूध का, वो हमने गिलास में से बचाया है। बाकी दूध हमने ऐड कर दिया है और चने की दाल भी हमने ऐड कर दी है दूध में। और ऐड करने के बाद इसको हम चम्मच से मिक्स करेंगे। चम्मच से मिक्स करेंगे और जब हमारा दूध हल्का गर्म हो गया था तो उसके बाद हमने इसमें ऐड की है दाल। तो उसके बाद हम दाल ऐड करने के बाद लो फ्लेम पे इसको छोड़ेंगे बॉयल होने के लिए 20 से 25 मिनट के लिए। 20 से 25 मिनट तक हम इसको बॉयल होने देंगे लो फ्लेम पे, ताकि हमारी दाल अच्छे तरह से गल जाए। अब हमने इसको लो फ्लेम पे छोड़ दिया है 20 से 25 मिनट के लिए। अब हम इसको कवर कर लेंगे ढक्कन से। तो हमने इस तरह से कवर करना है कि थोड़ा सा साइड से हटा के रखेंगे ढक्कन को, ताकि हमारा दूध बॉयल होके गिरने ना लग जाए। तो अब हमें 20 मिनट हो चुके हैं और हम इसको चेक कर लेते हैं। दाल अब हमारी बिल्कुल गल चुकी है। मैं आपको चेक करवा देती हूँ। इस तरह से हम इसको चेक कर लेंगे। ये देखें, दाल अब हमारी गल चुकी है। हमने इसको इतना बॉयल किया है कि बिल्कुल गल के मैश भी नहीं हुई, दानेदार हुई है और गल भी गई है, सख्त नहीं रही। तो अब हम क्या करेंगे, बॉयल दाल को ठंडा होने के बाद अब हम इसको ब्लेंडर जग में ऐड करेंगे। फ़ौरन गरम दाल को हमने ब्लेंड नहीं करना। जब ठंडी हो जाए 5 मिनट के बाद हम उसको ब्लेंडर जार में डालेंगे। इस तरह से हमने ब्लेंडर जार में सारी दाल ऐड कर दी है और इसको ऐड करने के बाद हम ब्लेंड कर लेंगे। इसको हमने ब्लेंड कर लेना है। मैंने इसमें कोई पानी दूध ऐड नहीं किया। ये देखें, अब हमने दाल को ब्लेंड कर लिया है। इस तरह से हमारी दाल अब हो गई है इस शेप में। तो अब हम इसका हलवा तैयार कर लेते हैं। हलवा तैयार करने के लिए चूल्हा हमने ऑन कर लिया है और कढ़ाई को हमने चूल्हे पे रख दिया है।
कढ़ाई को चूल्हे पे रखने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे घी। देसी घी, घर का खालिस घी हम यूज़ कर रहे हैं। अगर आपको अवेल नहीं है, ये ऑप्शनल है, तो आप इसकी जगह कोई और वनस्पति घी ऐड कर सकते हैं, लेकिन घी से हलवा बहुत ही अच्छा बनता है, इसलिए कुकिंग ऑयल यूज़ नहीं करना, घी यूज़ करना है। तो घी को हमने मेल्ट नहीं होने देना, फ़ौरन अब हम इसमें दाल ऐड कर देंगे। अगर घी मेल्ट हो जाए उसके बाद हम इसमें दाल ऐड करेंगे तो हमारी दाल बहुत ही सख्त हो जाएगी, इसलिए मेल्ट होने से पहले ही हमने दाल को ऐड कर दिया है। और सारी दाल का मिक्सचर जो हमने बनाया है वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद हम इसको चम्मच से मिक्स करेंगे। फ्लेम हमने मीडियम रखी हुई है। मीडियम फ्लेम पे हम चम्मच से इसको मिक्स करते हुए पकाएंगे। इस तरह से चम्मच से हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और 5 मिनट के बाद हमने फ्लेम मीडियम से लो कर देनी है। पाँच मिनट के बाद हमने फ्लेम लो कर दी है और उसके बाद लो फ्लेम पे हम इसको मुसलसल चम्मच चलाते हुए पकाएंगे। चम्मच को हमने रोकना नहीं है, चम्मच चलाते रहना है, वरना ये साथ दाल लग जाएगी तो हलवे का टेस्ट बदमज़ा हो जाएगा। इसलिए चम्मच चलाते हुए हमने इसको बना लेना है लो फ्लेम पे। दाल, चने की दाल का हलवा बहुत ही मज़े का और बहुत ही डिफरेंट होता है। आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आज मैंने सोचा कि आपको चने की दाल का हलवा बनाने का तरीका बताती हूँ। इस तरह से चम्मच से मिक्स करते हुए हमने इसको भून लेना है 20 से 25 मिनट के लिए। इस पे थोड़ी मेहनत लगती है, लेकिन ये बहुत ही मज़े का बनता है हलवा। इस तरह चम्मच चलाते हुए हमने इसको भून लेना है। अब हमें 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, तो हमने इसमें शुगर ऐड कर दी है। 1 कप हमने शुगर ली थी, वो हमने इसमें ऐड कर दी है और ऐड करने के बाद चम्मच से हम इसको मिक्स करेंगे। तो शुगर को अच्छी तरह से हलवे में मिक्स करने के लिए हमने जो थोड़ा सा 1 कप दूध बचाया था ग्लास में से, वही दूध अब हम इसमें ऐड करेंगे। दूध हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि शुगर अच्छी तरह से हलवे में मिक्स हो जाए। दूध हमने इसमें ऐड कर दिया है और दूध ऐड करने के बाद हम इसको चम्मच से मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए मज़ीद 10 मिनट तक इसको पका लेंगे। मज़ीद 10 मिनट तक पकाने के बाद अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा फूड कलर। फूड कलर में हमने रेड कलर लिया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते तो ना करें, या अगर आप रेड की बजाय ऑरेंज या फिर येलो कलर यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें रेड कलर यूज़ कर रही हूँ। कलर अब हमने इसमें ऐड कर दिया है और कलर ऐड करने से अब दाल के दाने प्रोमिनेंट हो गए हैं। तो इसका मिक्सचर बनाते हुए हमने ऐसा ही मिक्सचर रखा था कि दाल अच्छी तरह से इसका मिक्सचर ना बने, बल्कि दाल के दाने बाकी हमने रहने दिए थे।
तो इस तरह कलर ऐड करने के बाद हमने इसको लो फ्लेम पे मज़ीद 5 मिनट तक पकाना है, ताकि हमने जो दूध ऐड किया है वो और शुगर का भी अपना पानी होता है। जब हम शुगर ऐड करते हैं तो वो पानी छोड़ती है। शुगर का पानी और दूध वो जब अच्छी तरह से खुश्क हो जाएगा तो फिर हमारा हलवा तैयार होगा। इस तरह चम्मच चलाते हुए हमने इसको 5 मिनट तक मज़ीद पकाना है। फ्लेम हमने लो रखी हुई है। चम्मच चलाते हुए अब हमें 5 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि अब हमारा दूध और चीनी का पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं बादाम। ड्राई फ्रूट्स में हमने बादाम लिए हैं, ये ऑप्शनल है। आप इसके अलावा और ड्राई फ्रूट्स यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं आप। अगर नहीं करना चाहते तो वो भी आपकी मर्ज़ी है। तो हमने इसमें बादाम ऐड कर दिए हैं। बादाम ऐड करने के बाद हम इनको चम्मच से मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हमने चूल्हा ऑफ़ कर दिया है। दाल का हलवा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चूल्हा ऑफ़ करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। किसी भी अच्छी कंपनी का मिल्क पाउडर हम इसमें ऐड कर रहे हैं। चूल्हा ऑफ़ करने के बाद एंड पे हमने इसको ऐड करना है और चूल्हा ऑफ़ करने के बाद 2 मिनट के बाद या 3 मिनट के बाद हम इसको ऐड करेंगे। फ़ौरन जब ये बहुत गर्म होगा तो तब हमने ड्राई मिल्क को ऐड नहीं करना। तो इस तरह मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद हमने हल्के से चम्मच से मिक्स कर लेना है। तो अब हमारा दाल का हलवा बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको गार्निश प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से हमने हलवे को गार्निश प्लेट में निकाल लिया है। तो अब हमारा बहुत ही मज़े का दाल का हलवा, चने की दाल का हलवा तैयार हो चुका है। बहुत ही मज़े का और टेस्टी बना है। मैं आपको चेक करवा देती हूँ। ये देखिए कितना दानेदार हमारा हलवा तैयार हुआ है। आप इसको घर में ज़रूर बना के देखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे चैनल को लाइक करें। इसके साथ ही मैं सना ख़ान आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।